Corolla 1.3 है। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। चेक करते हैं किस चीज़ के अंदर मसला है। सबसे पहले सलफ लगाते हैं, भी स्टार्ट होके बंद हो जाती है। मतलब कि जो कॉमन रेल के अंदर जो इसका है फ्यूल है उसकी वजह से स्टार्ट हो रही है, देखिए बंद हो रही है। ये स्टार्ट होके बंद हो जाती है। लगा के रखें, सलफ लगा के रखें, साथ ही बंद हो जाती है, साथ ही बंद हो जाती है। इग्निशन ऑन, ये इग्निशन ऑन है। इग्निशन का कॉइल के अंदर करंट आ रहा है, इंजेक्टर के ऊपर भी करंट आ रहा है इग्निशन का। इंजेक्टर के अंदर पल्स जा रहे हैं कि नहीं आ रहे? चलो स्टार्ट करो। ये पल्स जा रहे हैं, मतलब ये भी ओके है। कंप्यूटर वाला सिस्टम इसका ओके है। चलो लगाओ जी। ये फ्यूल पंप की लाइन है, पेट्रोल नहीं आ रहा। ये हम चेक करते हैं पेट्रोल किस वजह से नहीं आ रहा। अब हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो सबसे पहले क्योंकि हमें फ्यूल सप्लाई नहीं हो रही, फ्यूल सप्लाई नहीं हो रही। फ्यूल किस वजह से सप्लाई नहीं हो रहा? या तो पंप का मसला हो सकता है या उसकी वायरिंग का मसला हो सकता है। तो हमने, क्योंकि हमारा फ्यूल ही गाड़ी के अंदर नहीं आ रहा, तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले हम वायरिंग चेक करेंगे। उसके बाद अगर वायरिंग ओके हुई तो फिर फ्यूल पंप चेक करेंगे। फ्यूल पंप की वायरिंग जो है वो ये है कि ये सी ओपन रिले लगी हुई है फ्यूल पंप की। इसकी जो 3 नंबर वायर है वो सीधी जा रही है, पंप के ऊपर जा रही है। और जो 1 नंबर वायर है वो आपके IG2 जो है रिले से आ रही है, ये आप चेक कर सकते हैं, 1 नंबर वायर। और जो 2 नंबर वायर है ये आपके कंप्यूटर की तरफ से आ रही है, ये बॉडी ग्राउंड आ रहा है। बॉडी ग्राउंड नहीं, ये कंप्यूटर ग्राउंड आ रहा है, 2 नंबर वायर के अंदर आ रहा है। और इसके अंदर जो है ये भी आपका करंट आ रहा है, ये 25 एम्पेयर फ्यूज़ का करंट आ रहा है। EFI मेन रिले से करंट हो के इस सी ओपन रिले को मिल रहा है। और इधर IG रिले को जब पॉइंट मिलेगा तो उसके बाद इसको अंदर एक IG का करंट मिलेगा, एक रिले वाला करंट EFI वाला करंट मिलेगा और एक IG वाला करंट मिलेगा। एक के अंदर IG रिले वाला करंट मिलेगा और 5 नंबर के अंदर मिलेगा EFI रिले वाला, और 2 नंबर के अंदर जो कंप्यूटर ग्राउंड है वो मिलेगा, और 3 नंबर के अंदर आउट होगा। अब ये हम चेक करेंगे। उसके बाद अगर उसका बॉडी ग्राउंड कंप्यूटर बॉडी ग्राउंड दे रहा है, 5 नंबर के अंदर EFI रिले का करंट आ रहा है, और उसके बाद 1 नंबर के अंदर IG2 रिले का करंट जा रहा है, तो फिर मतलब कि 3 नंबर वायर के ऊपर आप चेक करेंगे कि उसके अंदर करंट आउट हो रहा है या नहीं आ रहा। ये जंक्शन कनेक्टर है, ये जंक्शन कनेक्टर है। इसके अंदर जो 18 नंबर पिन है, उस 18 नंबर पिन के अंदर लाइट ग्रीन वायर लगी हुई है, उसके अंदर चेक करेंगे कि करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर इन केस इस कनेक्टर के अंदर करंट नहीं आ रहा तो फिर हमने रिले से इस कनेक्टर के दरमियान वायरिंग चेक करनी है। अगर इधर तक करंट आ रहा है, आगे फ्यूल पंप तक करंट नहीं जा रहा, फ्यूल पंप की 4 नंबर तार तक नहीं जा रहा, तो फिर हमने इस कनेक्टर से इस पंप तक ये हमने वायरिंग चेक करनी है। तो ये इसकी डायग्राम है। इस डायग्राम के मुताबिक हम गाड़ी डायग्नोस करेंगे, उसके बाद आगे चेक करेंगे किस चीज़ का मसला होता है। सलफ लगाओ। दो नंबर के ऊपर जो है ना वो हमारा कंप्यूटर से अर्थ आ रहा है। ये सामने सी ओपन रिले है, उसकी 2 नंबर के अंदर जो कंप्यूटर अर्थ दे रहा है वो मतलब कि रिले को अर्थ दे रहा है। दोबारा सलफ लगाओ, ठीक है। ये रिले की 5 नंबर के अंदर लगाया हुआ है, ये रिले की 5 नंबर के अंदर लगाया हुआ है। और ये जो है ये इग्निशन का करंट आ गया, ये इग्निशन का 5 नंबर के अंदर करंट आ गया। ये सी ओपन रिले है,
उसका जो 1 नंबर के अंदर है वो इग्निशन का करंट आना चाहिए। वो इग्निशन का करंट आप चेक कर सकते हैं, वो आ रहा है। 3 तार हमारी ओके हो गई, चौथी तार जो है वो सीधी फ्यूल पंप को जाती है। वो चेक करते हैं क्या है, वो किधर किधर से जा रही है। जो बाहर वाली वायरिंग से है, इस यू से जो करंट आ रहा है उसके फ्यूज़ बॉक्स से आ रहा है, सी ओपन रिले का। तो ये हम करंट चेक करेंगे क्या है कि इसके अंदर करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये बाहर से वायर फ्यूल पंप की आ रही है। सल्फ लगाओ, मतलब इसके अंदर आ रहा है, इसके अंदर आ रहा है। तो ये सामने इस तार के अंदर, ये तार का जो जा रही है ये इस कनेक्टर के अंदर जा रही है। अब चेक करते हैं इस कनेक्टर के अंदर करंट आ रहा है या नहीं है। ये सबज येलो कलर के साथ जो सबज कलर की तार है, इसके अंदर तो करंट आ रहा है। अब ये चेक करते हैं कि इसके अंदर करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये ग्रिप की जो ग्रीन कलर की वायर है, सल्फ लगाएं, इसके अंदर करंट नहीं आ रहा है। अब इस करंट की वजूहत क्या हो सकती हैं कि इस ग्रिप से लेकर जो इस वायर के अंदर, इस वायर से लेके इस ग्रिप के अंदर कहीं जो भी गाड़ी के अंदर जोड़ लगा हुआ है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। ये कस्टमर का ये कहना है कि कभी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है और कभी स्टार्ट नहीं होती। अब ये चेक करेंगे क्योंकि इसके 3 जोड़ लगे हुए हैं, एक ये लगा हुआ है और एक ये लगा हुआ है और एक नीचे लगा हुआ है। तो हम इसको ओपन करेंगे, ये वाला जोड़ खोलेंगे। ये देखें आप, ये वायर इसके साथ जो जुड़ी हुई थी तो इसके साथ डिस्कनेक्ट थी, जिसकी वजह से कभी गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी और कभी ऑफ हो जाती थी। फ्यूल पंप को करंट कभी मिलता था और कभी नहीं मिलता था। तो ये हम लगा के अब चेक करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट होती है और या नहीं, और फ्यूल आता है या नहीं आता। ये अभी हमने इसको जो है पूरा इसका किया, कनेक्शन किया। कनेक्शन करने के बाद अभी हम चेक करते हैं क्या है कि इसके अंदर करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। सल्फ लगाएं जी। अभी इसके अंदर करंट आ गए, मतलब इसके जो जोड़ था, लूज पॉइंट था, जिसकी वजह से करंट आ गया, फ्यूल पंप को सप्लाई नहीं हो रहा था। अभी आगे चेक करते हैं कि फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा। सल्फ, ये फ्यूल आ गया, ये आप चेक कर सकते हैं, फ्यूल आ गया, मतलब अब गाड़ी ओके हो गई है, गाड़ी ओके हो गई है। अब स्टार्ट करके चेक करते हैं। ये लगा आगे, स्टार्ट को बंद करके फिर स्टार्ट कर। रेस दे, रेस दो, रेस। और गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट हो गई है हाफ सल्फ पे, ये आप चेक कर सकते हैं, स्टार्ट हो गई है। गाड़ी की वायरिंग के अंदर प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से फ्यूल पंप को सप्लाई नहीं मिल रही थी और फ्यूल पंप जो है पेट्रोल जो है फ्यूल लाइन के अंदर नहीं आ रहा था, करंट की वजह से, लूज पॉइंट की वजह से, जिसकी वजह से वो करंट फ्यूल पंप को नहीं मिल रहा था और फ्यूल जो लाइन के अंदर आता है वो फ्यूल नहीं आ रहा था। तो जो भी दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक किया करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो जो है आप दोस्तों तक पहुंच सके। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।